हिल पंडावरे सिद्ध राहू दे मनी सुंजायची पुन्हा आडवतील ही लाखवाद रे सिद्ध होनी नी तुला उजळायचे पुन्हा पंडावरे जिद्धराहू दे मनी सुनजाय ची पुना आडव कील ही सिद्ध होनी नी उजळायचे उजलाय पूर्व मतदारसंघाचे अपक्ष उमेदवार डॉक्टर मंगेश आमले यांनी प्रचाराचा धूमधडाका सुरूच ठेवला आहे वाशीमध्ये काढण्यात आलेल्या प्रचार रॅलीला उत्स्फूर्त प्रतिसाद पाहायला मिळाला यावेळी डॉक्टर मंगेश आमले सोबत शेकडोच्या संख्येने कार्यकर्ते रॅलीमध्ये सहभागी झाले होते तर यावेळी मंगेश आमले म्हणाले की माझ्या कार्यकर्त्यांनी वाशी येथे रॅलीचे आयोजन केले होते गेल्या आठ दिवसांपासून आम्ही प्रचार करत आहोत आणि आम्हाला उत्स्फूर्त प्रतिसाद मिळत आहे तसेच माझी जी लढाई आहे ती माझ्यावर आणि माझ्या कार्यकर्त्यांवर झालेल्या अन्यायाविरोधात आहे गेल्या अनेक महिन्यांपासून राष्ट्रवादी पक्षाकडून आम्ही निवडणूक लढवण्याची तयारी केली होती मात्र अचानक दुसरं कोणाला तरी तिकीट दिलं गेलं मात्र अचानक दुसरं कोणाला तरी तिकीट दिलं गेलं होतं त्यामुळे मी आणि माझे कार्यकर्ते नाराज झालो त्यानंतर आम्ही अपक्ष उमेदवारी लढवण्याचा निर्णय घेतला असल्याचं डॉक्टर मंगेश आंबले यांनी बोलताना सांगितलंय बहुत ही उत्साह भरा प्रतिसाद रहा है सबका गए आठ दिनों से लगातार रैलियां हो रही है और मैं वाशी तो मेरा केंद्र स्थान है जहां से हम लोगों ने छत्रपति शिवाजी महाराज के स्टैचू को स्टैचू का दर्शन लेके रैली की प्रथम शुरुआत करी थी उस दिन से लेके आज तक का वासी का प्रतिसाद बहुत अच्छा रहा है गए 20 वर्षों से वासी से मेरा बहुत ही करीब रिश्ता रहा है और इस कारण वाशी में बहुत सारे कार्यकर्ता और सहकारी आ, मेरे हैं तो उन्होंने इस रैली का आयोजन किया था सैकड़ों के संख्या में कार्यकर्ता और मेरे सहकारी इसमें जुड़ गए थे हर सोसाइटी में हमें बुलाया जा रहा था ऑक्शन किया जा रहा था और इस तरह से बहुत ही अच्छा वातावरण तैयार हो गया है और मेरी किटली चिन्ह और नंबर नौ आ, सब जगह पहुंच गया है क्या कहेंगे मतदा से कैसे अपील करेंगे आप वोटिंग मेरी जो लड़ाई है वो मेरे पे और मेरे सहकारियों पे जो अन्याय हुआ उसके खिलाफ़ है आ, हमने गए पाँच महीनों से इस विधानसभा को लड़ने की तैयारी राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्ष के माध्यम से करी थी ये आप सब पत्रकार मित्र जानते हैं और मुझे मेरे पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने बताया था कि आपको इस तरह की तैयारी करनी है उनके आदेश को सामने रख के और मान के मैंने तन मन धन से और मेरे सहकारियों ने तन मन धन से इस विधानसभा के चुनाव की तैयारी करी थी अचानक से किसी को इंपोर्ट किया गया और उसको टिकट गया दिया गया इसके कारण मैं और मेरे सभी सहकारी कार्यकर्ता जो थे नाराज़ थे अब हमने तय किया कि इस तरह से निर्दलीय चुनाव लड़ना है हमारे पास किटली चिन्ह है क्रमांक नौ है और इस चिन्ह और क्रमांक को हम लोगों ने मतदारा मतदाताओं के पास पहुंचा है इसके कारण सभी मतदाताओं से हमें बहुत ही अच्छा रिस्पांस आ रहा है हम बहुत उत्साही है कितना दो सौ प्रतिशत जीत हमारी होगी गुलाल जो है वो हम उड़ाएंगे तेईस तारीख को आप ज़रूर आइए व्हिडिओ जर्नलिस्ट बादशासह पंकज बेनवंशी आवाज टुडे नवी मुंबई